Hi, hello friends, welcome to Pulse Excel. So today in this session we are going to discuss a block elements and their electronic configuration. That I'm just supposed to explaining you over here the excellent trick to remember the electronic configuration of your A block elements without the atomic number, because during the examination there will be the 100% the one question coming from the your D and the A block elements to write down the elements electronic configuration. So this part is most important part. Apart from that, the electronic configuration actually playing most important role where you are going to be solve the magnetic moment of your elements. Iske alawa jab hum unpaired electron lagte hai to know the hybridization VFD and the CFT. Okay, so uske liye yahan par hame electronic jo configuration hai of your A block elements, okay, that is most important. So before start with this session to identify the electronic configuration for the A block element, first we should understand the meaning of A block element. So basically these A block elements are actually called as your inner ट्रांजिशन एलिमेंट. जैसे कि आपको पता है डी ब्लॉक एलिमेंट्स को हम लोग बोलते हैं एक्चुअली व्हाट यू आर ट्रांजिशन एलिमेंट्स, वाई वी आर कॉल्ड इट एज अ ट्रांजिशन एलिमेंट्स. तो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हम लोग बेसिकली किसे बोलते हैं, डी ब्लॉक को, ठीक है. सो वेयर एज यूर ए ब्लॉक, ओके, दैट इज नोन एज व्हाट यूर इनर ट्रांजिशन elements. So why it is called the inner transition elements? Because the last electron, okay, that is going to be enter into the penultimate shell, that is n minus 2 f of the orbital. ठीक है, बिकॉज आपका लास्ट जो इलेक्ट्रॉन्स होता है दैट हैज टू बी एंटर इनटू द एन माइनस टू एफ ऑर्बिटल, तो उसकी वजह से हम लोग उसे क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, द इनर ट्रांजिशन एलिमेंट. नाउ हियर द डिफरेंशिएटिंग जो इलेक्ट्रॉन्स है इन योर ट्रांजिशन एलिमेंट्स दैट मे एंटर आइदर 4f or the 5f, okay. So what I'm just supposed to say over here, the differentiating electron, okay, in your transition elements that may enter either 4f or into the 5f orbital, and based on that they are classified as the lanthanide series and the actinide series. ओके, तो जहां पर वो आपका लास्ट इलेक्ट्रॉन जस्ट सपोज वेयर दे आर गोइंग टू बी एंटर, इफ दे आर गोइंग टू बी एंटर इनटू द 4f सीरीज सो वी कैन कॉल्ड इट एज अ लैंथेनाइड, इफ दे आर गोइंग टू बी एंटर इनटू द 5f सीरीज सो वी कैन कॉल्ड इट एज व्हाट योर एक्टिनाइड सीरीज. सो इन अ लैंथेनाइड्स योर इलेक्ट्रॉन्स ओके आर एंटर इनटू द 4f ऑर्बिटल, ओके, एंटर्स इनटू द 4f ऑर्बिटल एंड दिस सीरीज एक्चुअली बेसिकली वी आर गोइंग टू बी कंसिडरिंग फ्रॉम सीरियम टू ल्यूटेशियम, okay, cerium to lutetium. So the name lanthanides, okay, fall on the element because they arrive immediately after the lanthanum. What? Immediately after the lanthanum. So uske liye series ko hum log kya bolte hain, lanthanide series. In the same way, similarly, okay, in your what actinides, the electrons enter into the what your 5f orbital, okay, and the series are going to be considered from your thorium to what your lawrencium, okay. Now the name actinides, okay, the name actinides over here fall on the element because they are arrive immediately after the what your actinium, okay, that's why this series is known as what your actinide series. I hope so now you should understand what is the meaning of over here lanthanides and the actinides. So here will be the your general electronic configuration when we are going to be consider for your F block element, that should be your always that we are going to be considering that n minus 2 f, अब f में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं दैट हैज टू बी एंटर फ्रॉम 1 टू 14 ओवर हियर, देन हियर 1 माइनस 1 डी. नाउ डी इलेक्ट्रॉन्स ओवर हियर नॉट वी आर गोइंग टू बी कंसीडरिंग द 10, इट्स ओनली द 0 टू 1 एंड देन कमिंग ओवर हियर एन एस 2. तो यहां पर जो आपका एस जो शेल है दैट शुड बी योर वैलेंस शेल, जहां पर आपके वैलेंस शेल में दो इलेक्ट्रॉन कंपल्सरी प्रेजेंट रहने वाले हैं. अपार्ट फ्रॉम दैट द डी जो इलेक्ट्रॉन है दैट एन माइनस वन डी दैट विल बी योर पेनल्टीमेट शेल. वॉट इज द नेम, पेनल्टीमेट शेल, जिसमें आपके डी में इलेक्ट्रॉन सिर्फ 0 और 1 ही जाने वाले, दिस सेल विल बी योर एंटी पेनल्टीमेट शेल वेयर द एन माइनस टू एफ द इलेक्ट्रॉन्स आर गोइंग टू बी एंटर इनटू द एफ ऑर्बिटल फ्रॉम 1 टू 14. सो दिस इज योर व्हाट जनरल इलेक्ट्रॉनिक configuration for your F block orbitals. Now here I am going to be give you the one tip
to how you are going to be identify now these. Now just take a look over here, students. If I am going to be considering thus this general electronic configuration for the N is equal to 6, and if I am going to be consider the N is equal to 7 over here. So the two series, your first one will be the lanthanide and second one will be your what, your actinide series. Now just take a look over here. If now I am going to be considering this N will be 6. So what will be the electronic configuration this? So student, 6 minus 2. How much? 4F. What? 6 minus 2, 4F. 1, 2, 14. Now 6 minus 1. What is? 5. D 0 to 1. Now NS 2. We have to write down N. So N yahan par kitna aapka? 6. So here will be the 6. So this is how we are going to be identify the general electronic configuration. This is for what, your lanthanides. So lanthanides ka yahan pa general electronic configuration mein N aapka yahan pe kitna hoga student? 6. So jab hum log baat karte hain yahan pa N matlab 7 rows, so yahan par aapka calculation kya hoga? 7 minus 2. How much students? 7 minus 2 will be 5. So yahan par aapka kya hoga? 5F 1 to 14. Then yahan par 7 minus 1, how much? 6D 0 to 1. Similarly, yahan pe hoga aapka 7S 2. So these are the actually general electronic configuration for your actinide series. So this is how we are going to be considering the your A block elements under the your inner transition elements. Okay, now you understand. Now from these actually general electronic configuration, that considering the value of N 6 for the lanthanides and N is equal to 7 for the actinides, we are going to be find out these general electronic configuration over here. So this is how we are now going to be study your A block elements for the lanthanides and actinides. So just take a look. This one will be your lanthanide series and the actinide series. So there are total actually how many? Total 14 elements are individually present in your lanthanide and the actinide series over here. So I just draw, jaise ki abhi maine yahan par aapko show kiya tha, that what is the your general electronic configuration for the lanthanide series, that has to be 4F, okay, 1 to 14, 5D 0 to 1 and 6S 2, wo yahan pe common rehne wala hai. But now if I am going to talking about the what your series, so lanthanide series coming from cerium to lutetium, but wo exactly kiske baad aa raha hai, appear ho raha hai lanthanum ke baad, barabar. To yahan par jo aapka lanthanum hai, theek hai, uska electronic configuration students kitna hai yahan par? 57. So nearest to this atomic number, which inert electronic configuration will be there? So that has to be your xenon, because xenon ka yahan par electronic configuration students kitna hai? 54. बराबर. तो इसके लिए यहाँ पर हम लोग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में वी हैव टू कंसीडर इन द योर जीनो, ठीक है, एंड देन वी आर गोइंग टू बी कंप्लीट योर सीरीज. नाउ सिमिलरली इनटू द एक्टिनाइड सीरीज, व्हाट विल बी द जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन? 5F 1 टू 14, 6D 0 टू 1 एंड 7S 2, बैलेंस शेल आपका SS रहने वाला है. बट हियर आई एम गोइंग टू बी टेक द रेड ऑन एज ई योर इनर्ट वॉट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. वाय? बिकॉज एक्टिनियम, ओके, व्हाट इज एक्टिनियम हैविंग इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन स्टूडेंट ओवर हियर? 89. सो इमीडिएटली आफ्टर एक्टिनियम योर सीरीज ऑफ फोर एक्टिनाइड स्टार्टेड फ्रॉम थोरियम टू व्हाट, योर लॉरेंसियम ओवर हियर, ओके. सो दैट्स वाय द नियरेस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टुवर्ड्स योर 89 नंबर विल बी व्हाट, योर रेडॉन. बिकॉज रेडॉन का यहाँ पर नंबर कितना है स्टूडेंट? Electronic configuration atomic number will be 86. So that's why we are considering over here radon as your inert electronic configuration for the actinide series. I hope so. Now here you should clear the what is your general electronic configuration for lanthanide and the actinide series. Now here will be your main part. I am going to be started the trick. अब आपको यह समझ में आया कि lanthanide में हमें और actinide में हमें जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन टर्म कैसे लिखना है. बट नाउ व्हाट इज द ट्रिक, क्योंकि अब मुझे इसके एटॉमिक नंबर पता नहीं है, ठीक है, वी जस्ट नो द रेंज. तो आपको यहाँ पर पहले क्या करना है, दैट यू शुड आइडेंटिफाई द रेंज. अब लैंथनम जो है आपका यहाँ पर स्टूडेंट, ठीक है, उसका एटोमिक नंबर यहाँ पर बच्चे है आपका 57, ठीक है, जो आप एक्टिनियम यहाँ पे यूज करे उसका है नंबर यहाँ पर 89. तो अगर आप बात करते हो फ्रॉम लैंथनम अप टू द योर लास्ट एलिमेंट, ओके, इनटू द लैंथनाइड, दैट विल बी योर ल्यूटेशियम हैविंग 71. तो आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, ओनली द रेंज 1 टू 14 द योर फर्स्ट एलिमेंट एटॉमिक नंबर यू शुड नो एंड द लास्ट एलिमेंट, ठीक है, तो बीच के आप लिख सकते हो, ठीक है. इन द सेम वे व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट द एक्टिनाइड सीरीज, 89 विल बी एटॉमिक नंबर फॉर एक्टिनियम, सॉरी, एंड देन लास्ट फॉर द लॉरेंसियम दैट शुड बी योर 102.
3, and then you should understand entire atomic number for your entire series. Now here will be the your main part, that what is a trick to identify what your main सीरीज की. यहाँ पर अब हम लोग इलेक्ट्रॉन्स कैसे एंटर करेंगे कि एफ में डी में टोटल कैसे इलेक्ट्रॉन्स एंटर करने. ठीक है, सो हियर इज द ट्रिक. नाउ टेक अ लुक. एज वी नो दैट योर ए ब्लॉक एलिमेंट कंटेनिंग टोटल हाउ मेनी एलिमेंट्स, 14. सो फर्स्ट राइट डाउन 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 एंड देन 14. ठीक है, अब यहाँ पर आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, आफ्टर राइटिंग डाउन द टोटल 1 to 14 एलिमेंट्स, अब हम लोग पहले देखते हैं लैंथेनाइड के लिए शॉर्ट ट्रिक्स कि हमें यहाँ पर लैंथेनाइड्स के लिए क्या यूज करना है. तो लैंथेनाइड्स में एक्चुअली यू हैव टू स्किप द 2 इलेक्ट्रॉन्स, द 2 एंड द 8. कितने इलेक्ट्रॉन्स को हमें कैंसिल करना है, 2 और 8 इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर मुझे क्या करना है स्टूडेंट, कैंसिल करना है. सो आई एम जस्ट सपोज टू कैंसिल दिस नाउ 2 एंड 8. उसके बाद हमें एज सच इलेक्ट्रॉन लिखना है, तो यहाँ पर जो 1 है 1 रहेगा. अब 2 मैंने यहाँ पे कैंसिल किया, तो नेक्स्ट जो शेल में इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पर एंटर हो गए 3. बराबर, अब यहाँ पर 3 मैंने लिया तो यहाँ पर कितना आएगा आपका 4, फिर यहाँ पे आएगा 5, यहाँ पर आएगा 6, देन यहाँ पर आएगा 7. अब यहाँ पर जब हम लोग बात करते हैं ए ब्लॉक एलिमेंट्स में, ठीक है, तो 7 एंड 14 विल बी योर कंप्लीटली स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, बिकॉज 7 वी आर गोइंग टू बी कंसिडरिंग दी योर हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉन, वेर इज दिस विल बी योर कंप्लीटली फिल, मतलब फुलफिलिंग इलेक्ट्रॉन है. सो देयर विल बी द मोस्ट स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन इन द केस ऑफ योर वॉट स्टूडेंट्स, 7 एंड 8 ओवर ईयर. ठीक है, तो आफ्टर माइनस मीन्स दिस 7 विल बी योर मोस्ट स्टेबल, तो वो हम लोग एज सच यहाँ पर लिखेंगे जिसमें कुछ चेंजेस होने वाला नहीं. नाउ वी आर गोइंग टू बी मूव टूवर्ड्स योर नेक्स्ट पार्ट 8. अब यहाँ पर 8 मैंने कैंसिल किया, तो नेक्स्ट चल यहाँ पर कौन सा इलेक्ट्रॉन, 9, तो वी आर पुटिंग ओवर ईयर 9, देन ईयर 10, ईयर 11, 12, 13 एंड 14. ना आई होप सो यू शुड अंडरस्टैंड कि ये जो इलेक्ट्रॉन है ये हमारे कहां पर एंटर होने वाले हैं, वह कहां पर एंटर हो गए स्टूडेंट, इनटू द एफ ऑर्बिटल. ठीक है, तो एफ ऑर्बिटल के ये 1 to 14 आपके क्या है इलेक्ट्रॉन से, तो हमें सिर्फ क्या करना है द 2 एंड 8, ये 2 इलेक्ट्रॉन कैंसिल करने के बाद जो हमारा सीरीज होता है दैट विल बी योर एफ इलेक्ट्रॉन सीरीज. नाउ वी आर गोइंग टू बी स्टार्टेड टू व्हाट यूर पुट द इलेक्ट्रॉन्स इनटू द सीरीज. नाउ जस्ट टेक अ लुक ओवर हियर. अब यहाँ पर जो आपका लैंथेनम है, ठीक है, लैंथेनम के बाद जो हमारी सीरीज है फ्रॉम व्हाट सीरियम टू व्हाट यूर लुटेशियम, वो हमारा क्या है लैंथेनाइड सीरीज है. सो इन द फर्स्ट केस, ओके, 4f यहाँ पे आपका कितना होगा, क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन एंटर नहीं होगा, सो दैट हैज टू बी कंसिडर एज 0, एंड 5d यहाँ पे आपका होगा 1. वाई, बिकॉज जीनॉन का यहाँ पे वैल्यू कितना है स्टूडेंट, व्हाट इज द वैल्यू फॉर ओवर हियर जीनॉन, जैसे कि मैंने अभी आपको यहाँ पर बताया था इन द अर्लियर केस व्हाट योर जीनॉन शुड बी 54. सो नाउ जस्ट मेक अ कैलकुलेशन स्टूडेंट, सो दिस 54 55 56 एंड 57 कंप्लीट. तो यहाँ पर एफ में आपके कितने इलेक्ट्रॉन्स आएंगे, टोटल 0. ओके, अब नाउ हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे ट्रिक के बारे में. तो नाउ जस्ट टेक अ लुक, हमें क्या करना है स्टूडेंट्स, फर्स्ट वी हैव टू फिल 4f. जो फर्स्ट जो इलेक्ट्रॉन है आपका वो यहाँ पर कितना होगा सीरियम में जाएगा 1. बराबर, उसके बाद 3, उसके बाद 4, फिर आएगा आपका 5, फिर उसके बाद कितना है 6 7 7. सो पुट 6 7 7. ठीक है, सो आफ्टर 6 7 7 कितना है 9 10 11. सो एड 9 10 11. ठीक है, उसके बाद सीरीज में आप देख लीजिए कौन सा आएगा 11 के बाद, 12 13 14 14. तो 11 के बाद यहां पर डाल दीजिए 12 13 14 14. हुआ इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, भर दिया आपने शॉर्ट में. तो यहां से मतलब हम लोगों ने कहां से स्टार्ट किया बच्चों, 0 से लेकर के अप टू द 14, जो ये यहां पर मैंने आपको ट्रिक बताई थी. तो यहां तक आपको समझ में आया, बट आफ्टर दैट अब मुझे ये पता है ये मेरा 57 है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक मेरा कितना होगा कॉन्फिग्रेशन बच्चों, 58, देन 59, 60 61, 62, 63, 64, 65 68 69 70 एंड द लास्ट 71. अब मुझे बताइए स्टूडेंट, यहाँ पर ये आपका कितना 58, तो ये आपका यहाँ पर कितना 54 प्लस 1 55 56 57, तो यहाँ पर बचा कितना स्टूडेंट 58 के लिए मुझे कितने चाहिए ओनली 1 इलेक्ट्रॉन. तो यहाँ पर जो हमारा डी है, ठीक है, जैसे कि यहाँ पर मैंने बताया था आपको जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिग्रेशन में फॉर द लैंथेनाइड सीरीज
फाइव डी जो है आपको कितना डालना है, सिर्फ जीरो टू वन इतने ही इलेक्ट्रॉन है, बिकॉज सिक्स एस टू शेल यहाँ पर फिक्स है। अब फोर एफ के लिए मैंने आपको यहाँ पर ट्रिक बता दी दैट दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू बी एंटर अप दी एफ इलेक्ट्रॉन। अब हमें सिर्फ भरना कौन सा है यहाँ पे इलेक्ट्रॉन, वॉट यू आर एफ। तो अगर मुझे एफ इलेक्ट्रॉन पता है, एस इलेक्ट्रॉन पता है और एटम है, तो यहाँ पर आपके इलेक्ट्रॉन कितने जाएंगे स्टूडेंट्स, हियर ओनली द वन इलेक्ट्रॉन वी आर गोइंग टू बी एंटरिंग। सो काउंट 58 होते कि नहीं देख लीजिए, 54, 55, 56, 57, 58, ओके। तो दिस इज हाउ यहाँ पर एंटर में यहाँ पे जीरो होगा, जीरो जीरो, देन यहाँ पर जीरो होगा स्टूडेंट, यहाँ पर गैडोलिनियम में आपका यहाँ पर वन आएगा, 65 में जीरो होगा, डिस्प्रोसियम जीरो होगा, होलमियम अर्बियम जीरो होगा, टमेरियम इट्रोबियम और लुटेशियम जो है वहां पर आपका वन होगा। तो आप अगर स्टूडेंट्स प्रॉपरली देखते हो, सो अकॉर्डिंग टू योर ट्रिक्स पहले आप क्या कर लीजिए, एफ इलेक्ट्रॉन फिल कर दीजिए, देन यू आर जस्ट सपोज टू फिल द सिक्स एस में कितने टू इलेक्ट्रॉन डाल दीजिए। अब यहाँ पर जो टोटली जो आपका जो डिफरेंस दिखाई दे रहा है ना बच्चों, तो डिफरेंट सेल है आपका सिर्फ कौन से है सर, दो ही, तीन ही सेल डिफरेंट है। एक तो सीरियम जिसमें आपका वन होगा, आफ्टर द सीरियम गैडोलिनियम हैविंग वन इन द डी इलेक्ट्रॉन, एंड द लास्ट वन लुटेशियम जिसमें आपका वन इलेक्ट्रॉन होगा। सो दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू बी कंप्लीटिंग योर लैंथेनाइड सीरीज। आई होप सो यू विल अंडरस्टैंड प्रॉपरली। नाउ अब मैं आपको बताऊंगी एक्टिनाइड सीरीज के लिए व्हाट विल बी द ट्रिक, ओके। नाउ अगेन वी आर गोइंग टू बी राइटिंग डाउन द योर 1 to 14 इलेक्ट्रॉन फॉर द एफ ऑर्बिटल। सो 1, 2, 3, 4, 5 ठीक है ना, 1 to 14 मैंने लिख दिया। अब सेम लैंथेनाइड के नंबर में 2 और 8 ये इलेक्ट्रॉन कैंसिल किए थे बराबर, बट नाउ इन दिस केस आपको क्या करना है, द इलेक्ट्रॉन्स व्हाट 5 ठीक है और 8, ये दो इलेक्ट्रॉन हमें क्या करने, कैंसिल करने, कौन से बच्चों 5 और 8 इलेक्ट्रॉन मुझे क्या करने, कैंसिल करने फॉर द एक्टिनाइड टू फिल द एफ इलेक्ट्रॉन ओवर हियर। तो मुझे बताइए अब क्या यहां पर होगा चेंज, 1, 2, 3, 4 अब यहाँ पर मैंने 5 कैंसिल की, तो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होगा 6, फिर यहाँ पे आया 7, अब 7 आपका मोस्ट स्टेबल है तो यहाँ पर वो 7 ही होगा, फिर अब बताइए 8 मैंने कैंसिल किए तो यहाँ पर आया 9, फिर होगा 10, 11, 12, 13, 14 आपका स्टेबल है बट यहाँ पर 13 आया तो यहाँ पर कौन सा होगा 14। सो दिस इज हाउ द टोटल एफ इलेक्ट्रॉन्स वी आर गोइंग टू बी आइडेंटिफाई। तो इन द केस ऑफ एक्टिनाइड सीरीज यू हैव टू कैंसिल द 5 and 8 इलेक्ट्रॉन्स एंड देन फिल द योर F electrons entirely. So now we are started with what your actinide series. Now just take a look over here that how we are going to be cancel the cell. अब यहाँ पर जैसे कि आपके according to this series, अब आपको क्या करना है, 5F जो actinide में, अब actinide series आपकी कहाँ से exactly start होती है, from thorium to what your lawrencium, okay? But यहाँ पर actinide जो होता है, यहाँ पर आपका 5F में क्या है, zero cell जाने वाला है बराबर, because what is having atomic number for radon will be the 86. अब काउंट कीजिए 86, 87, 88, तो 6D में यहाँ पर कितना जाएगा आपका स्टूडेंट इलेक्ट्रॉन, 1 ठीक है। सो दिस इज हाउ वी आर गोइंग टू टॉकिंग अबाउट दिस। अब यहाँ पर लिख लीजिए, अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, सिर्फ एक्टिनियम का एटॉमिक नंबर मुझे पता होना चाहिए सीरीज में और यहाँ पर लॉरेंसियम, देन यू शुड फिल दी कंप्लीटली रेंज। सो 89, 90, 91, 92, 93, 96, 98, 99, 100, 101, 102 एंड लास्ट 103 ठीक है। अब हम लोग एफ इलेक्ट्रॉन्स को इजीली फिल कर देते हैं हमारे सीरीज में। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, एफ इलेक्ट्रॉन को फिल करना है 1, फिर यहाँ पे होगा आपका 2, 3, 4, अब 5 नहीं है ठीक है, देख लीजिए 6 और 7 डालना है हमें डायरेक्टली, 6, 7 के बाद 7, 9 ठीक है, 7, 9 के बाद कितने होंगे यहाँ पर बच्चों देख लीजिए 10 ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए 10 भर दिया मैंने, 10 के बाद कितना है यहाँ पे 11, 12, 13, 14, 14 ठीक है, अब यहाँ पर मैंने भर दिया। अब यहाँ पर क्या होगा, इन एक्टिनाइड सीरीज योर 7s2 वैलेंस शेल विल बी फिक्स, 5 इलेक्ट्रॉन मैंने ट्रिक के हिसाब से भर दी दिए। अब अकॉर्डिंग टू एटॉमिक नंबर आपको यहाँ पर डी में जो है इलेक्ट्रॉन्स सिर्फ कितने भरने हैं, इलेक्ट्रॉन्स वी हैव टू फिल इनटू द योर एक्टिनाइड सीरीज 5F 1 to 14 7s। अब 6D में कितने जाएंगे 0 to 1, तो टेक अ लुक यहाँ पर 1, तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू गेट 90, 86 रेडॉन का नंबर 86, 87, 88, 89, तो 90 के लिए कितना यहाँ पर जाएगा बच्चों मेरा इलेक्ट्रॉन, सभी यहाँ पे कितना फिल होगा, इट शुड बी हाउ मच 0, 86, 87, 88, 89
ठीक है। तो यहाँ पर अकॉर्डिंग टू दैट आपको अब क्या बनना है, अब यहाँ पर फिर अगर मेरा कितना है 90, रेडॉन कितना है 86, 87, 88, 89, 90 चाहिए, तो यहाँ पर कितना जाएगा वो मेरा 1 जाएगा, ठीक है। सो दिस इज हाउ यू आर गोइंग टू बी फील। नाउ यहाँ पर आपका 1 होगा, यूरेनियम में आपका 1 होगा, नेपच्यूनियन 1, प्लूटोनियम 0, अमेरिसियम 0 होगा, और यहाँ पर आपका 1 होगा बच्चों, ये 0 है आपका 0, एस्टियम फर्मियम 0 होगा, मेंडेलियम में 0 होगा, नोबेलियम 0 होगा, और लॉरेंसियम में आपका यहाँ पे 1 फील होगा। सो दिस इज हाउ इफ आई एम गोइंग टू बी सी इन द केस ऑफ योर एक्टिनाइट सीरीज, तो यहाँ पर जो है 1 जो इलेक्ट्रॉन जो डी में एंटर होगा वो होगा आपका यहाँ पर स्टूडेंट 1 इज दी लॉरेंसियम, ठीक है। देन योर क्यूरियम, क्यूरियम के बाद नेपच्यूनियम, यूरेनियम, प्रो एक्टिनियम, ठीक है, एंड यूर थोरियम। सो दीज आर द एक्चुअली सीरीज वेर यू आर गोइंग टू बी पुट यूर 1 इलेक्ट्रॉन इन टू दी यूर वॉट 6D सीरीज, वेर एज अनदर विल बी वी हैव टू फिल एज दी 0, ठीक है। सो आई होप सो नाउ यू शुड अंडरस्टैंड दैट हाउ यू आर गोइंग टू बी कंप्लीटिंग आर लैंथेनाइन एंड एक्टिनाइट सीरीज बाय जस्ट फॉलो दी यूर टिप्स ऑफ यूर एफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो यहां पर मैं आपको फिर से बता दी हूँ 2 लैंथेनाइट सीरीज, ठीक है। सो टू गेट द आंसर फ्रॉम द लैंथेनाइट सीरीज, ठीक है, यहाँ पर आपको कौन से इलेक्ट्रॉन्स को कैंसिल करना है, 2 एंड 8 इलेक्ट्रॉन्स को आप कैंसिल कर दीजिए एंड देन कंप्लीट द सीरीज, एंड फॉर एक्टिनाइट सीरीज के लिए 5 एंड 8, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, कंप्लीट करना है लैंथेनाइड एंड एक्टिनाइट सीरीज, ओके। सो थैंक यू सो मच स्टूडेंट्स टू वॉचिंग मी पेशेंटली, एंड स्टिल इफ यू एनी डाउट यू कैन क्लियर योर ऑल द डाउट्स एंड कमेंट मी ऑन द बॉक्स, कमेंट बॉक्स, एंड थैंक यू सो मच। इफ यू लाइक दिस वीडियो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब अस। वंस अगेन थैंक्स अ लॉट।